गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, वेलकम टू टुडेज़ लेसन। आज का हमारा लेसन है वॉइस टी एच साउंड। आपको ये देख लीजिए एक बार गौर से, ये रहा इसका सिंबल। इट लुक्स लाइक द लेटर टी, बस एक लाइन जैसे है, पर इसको याद कर लीजिए, काम आएगा। नाउ लुक एट दिस वर्ड्स। फर्स्ट वन इज द फादर, फादर, with and other इन सब में वॉइस टी एच यूज़ होता है। आप जान लीजिए पोजीशन ऑफ द टंग। तो सबसे पहले हमें ये बहुत इम्पोर्टेंट है, जब आप ये साउंड निकालना चाहते हैं तो आप अपना मुंह थोड़ा खुला रखें और अपनी टंग या जीभ को दांतों के बीच में होल्ड करें, ज़्यादा स्ट्रांगली नहीं, जस्ट लाइटली। अब नेक्स्ट स्टेप है टच योर थ्रोट। टंग होल्ड करना है, अपने थ्रोट को टच करना है। ये ज़रूरी नहीं है हर बार के लिए, जस्ट शुरू में थोड़े दिन प्रैक्टिस के लिए आप। नाउ टाइम टू प्रैक्टिस, ओके, लेट्स स्टार्ट। अब मैं जैसा कर रही हूँ आप मेरे साथ रिपीट करें, ओके। सो फर्स्ट लेट्स गेट टू द पोजीशन, टंग, हैंड ऑन थ्रोट। ये आप थोड़े दिन इसको प्रैक्टिस करें, उसके बाद आप यू कैन डू इट विदाउट इट, okay. The sound is I can feel my throat vibrating here, see. Now the words, let's practice, okay. Words starting with th. That, that. Next is the, though, though, this, this, therefore, therefore, okay. नेक्स्ट टी एच जब मिडल में आता है वर्ड के बीच में, अदर, वेदर, फादर, क्लोथिंग, ओके। नाउ वॉइस टी एच जब एंड में आता है, नोटिस करें इन सब में मोस्ट ऑफ देम हैव टी एच ई इन द एंड, ओके। Breathe, breathe, breathe. Loathe, loathe. Seethe, seethe. With, with. Voice TH में TH plus ई आना चाहिए, दैट मीन्स ऑलवेज इट इज़ वॉइस्ड टी एच साउंड, टी एच के साथ ई, टी एच ई। नाउ जैसे कि अभी हमने थोड़े वो वर्ड्स प्रैक्टिस किए ना, उसमें था। नाउ आई एम गिविंग यू दिस लिस्ट डाउन हियर, जस्ट लुक एट दिस वन। द, देयर, वेदर, मदर, इन सब में टी एच ई है, तो जब भी पहले हो, बीच में हो या लास्ट में हो, टी एच ई मीन्स इट इज़ वॉइस्ड। अब ये और ये एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट है, अभी हमने वॉइसलेस स्टार्ट नहीं किया है, लेकिन जब भी टी एच एंड में आता है तो इट इज़ वॉइसलेस, ओनली टी एच, नॉट टी एच ई। बट देर आर सर्टन एक्सेप्शंस। पहले ये देख लीजिए, डेथ, फिफ्थ, माथ, ये सब में सिर्फ टी एच है एंड में एंड इट इज़ वॉइसलेस। लेकिन ऐसे दो ऐसे वर्ड्स हैं, विद एंड स्मूथ, ये एंड में सिर्फ टी एच है बट दिस इज़ वॉइस्ड। ये सिर्फ इन दो वर्ड्स में होता है, बाकी सब में जब भी सिर्फ टी एच हो इट्स वॉइसलेस। एंड नाउ सम सिमिलर एंड कंफ्यूजिंग वर्ड्स, देखने में पढ़ने में सेम ही लगते हैं ऑलमोस्ट, बट वन हैज़ वॉइस्ड एंड द अदर वन इज़ वॉइसलेस। सो लेट्स हैव अ लुक एट these words. Breathe, breath. Breathe, breath. Breathe is voiced. The other one is voiceless.
ये आप आगे जाके पढ़ेंगे वॉइसलेस में. नेक्स्ट इज बेद, bath, bathe, bath. ओके, क्योंकि इन सब में THE है एन में, इसलिए ये सब वॉइस्ड रहेंगे. एंड दिस वन इज़ अ बिट ट्रिकी. ओके, क्लोज, क्लॉथ, क्लोज. अब ये इसमें है तो THE एंड वॉइस, लेकिन इसका इजी प्रोनाउंसिएशन है क्लोज. आपको पूरा ऐसे प्रोनाउंस करने की ज़रूरत नहीं. अगर आप जस्ट क्लोज भी प्रोनाउंस करें तो इट्स करेक्ट. ओके, आई होप यू ऑल गॉट इट. आप सबके डाउट्स क्लियर हो गए हैं. एंड आई एन्जॉयड माई लेसन अ लॉट. तो अब नेक्स्ट लेसन होगा हमारा वॉइसलेस TH साउंड. इसके बाद आप इजीली दोनों में डिफ्रेंशिएट कर सकेंगे. प्लीज़ सब्सक्राइब टू माई चैनल एंड स्टे ट्यून्ड. थैंक यू. बाय बाय.